हेलो फ्रेंड्स, दिस इज प्रकाश फ्रॉम लोगोलैंड। मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कस्टमाइज शॉर्टकट की कैसे हम सेट करते हैं इलस्ट्रेटर में। एक चीज़ और, यदि आप न्यू हो मेरे चैनल के लिए तो सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को और डोंट फॉरगेट टू गिव ए थम्स अप। सो विदाउट एनी डिले लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। शॉर्टकट की हमें बनानी है तो उसके लिए क्या करना होगा, पहले हमें आना पड़ेगा एडिट में यहाँ ऑप्शन दे रखा हमें कीबोर्ड शॉर्टकट्स। इस पर क्लिक करेंगे तो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। हम शॉर्टकट की बनाए से पहले जान लेते हैं शॉर्टकट की बनानी किसकी है। जनरली आप ऑब्जेक्ट मेन्यू में आएंगे, यहाँ पर ऑप्शन आता है एक्सपेंड एंड एक्सपेंड अपीयरेंस। यहाँ शॉर्टकट की नहीं है। यदि शॉर्टकट की पहले से होती इलस्ट्रेटर की तो यहाँ इस तरह से दिया होता, तो यहाँ शॉर्टकट की पहले नहीं है। एंड इफ़ यू कम टू द पाथ ऑप्शन, हियर यू कैन सी ऑफसेट पाथ, सो यू कैन सी क्लियरली देयर इज नो शॉर्टकट की अप्लाई टू दिस एज वेल। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, शॉर्टकट की डायलॉग बॉक्स को ओपन करना है तो हमें यहाँ पर एडिट में कीबोर्ड शॉर्टकट पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इस डायलॉग बॉक्स का भी शॉर्टकट दे रखा है, तो आपको यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यू कैन सी ऑन द स्क्रीन ए डायलॉग बॉक्स हैज़ बीन ओपन अप। यहाँ आप देखें दे रखा है इलस्ट्रेटर डिफ़ॉल्ट। दीज आर द इलस्ट्रेटर डिफ़ॉल्ट शॉर्टकट कीज डिफाइंड बाय इलस्ट्रेटर ओनली। अब पहले तो आपको डिसाइड करना है, यदि यहाँ पे आएंगे टूल दे रखा है तो आपको ये भी डिसाइड करना है पहले कि आपको किसी टूल को शॉर्टकट की सेट करनी है या आप मेन्यू में किसी ऑप्शन की शॉर्टकट की सेट करना चाहते हैं। यदि आपको किसी मेन्यू की शॉर्टकट की सेट करनी है तो आपको मेन्यू कमांड पर क्लिक करना है, अदरवाइज टूल की करनी है तो आप टूल क्लिक कर सकते हैं। तो हमें करना है एक्सपेंड कमांड प्लस एक्सपेंड अपीयरेंस, तो हमको क्लिक करना है मेन्यू में। नाउ वी हैव टू लोकेट those option. We know where's that those option. Those options are in the object menu. We have to expand this. यहाँ हम नीचे आएंगे, यहाँ आप देख सकते हैं expand and expand appearance. अब कुछ शॉर्टकट पहले से प्री डिफाइंड है क्योंकि ये इनके रिगार्डिंग है। अब आप देखें एक्सपेंड में यहाँ कोई शॉर्टकट नहीं है। यू हैव टू जस्ट क्लिक ऑन एक्सपेंड। जैसे क्लिक करेंगे तो एक होलो आपको एक टेक्स्ट बॉक्स मिल जाएगा, तो यहाँ क्लिक करना है। आपको क्या करना है, कौन से शॉर्टकट की आपको चाहिए वो शॉर्टकट की आपको प्रेस करनी है अपने कीबोर्ड पे। सपोज़ मुझे चाहिए कंट्रोल 9 प्रेस करूँ नॉर्मल में, तो एक्सपेंड का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाना चाहिए। तो मैंने सेट कर दिया इसमें कंट्रोल 9 नॉर्मल, और एक्सपेंड अपीयरेंस में सेट करते हैं। अब इसको क्लिक करेंगे, यहाँ मैंने सेट कर दिया कंट्रोल 8। ठीक है, अब यहाँ एरर एक वार्निंग दिखा रहा है। वार्निंग ये है कि कंट्रोल 8 ऑलरेडी यूज़ में है। ठीक है, इलस्ट्रेटर ने इसमें यूज़ में किया हुआ है। यदि आप चाहें तो चेंज कर दें कि, या फिर यू कैन इग्नोर द वार्निंग। इग्नोर करोगे तो भी ये काम करेगा। ठीक है, मैं ओके नहीं करता हूँ। अभी मुझे क्या करना है, एक शॉर्टकट की और सेट करते हैं। सपोज़ ऑब्जेक्ट के अंदर ही आते हैं, यहाँ पे पाथ में आएंगे ऑफसेट पाथ, तो ये ऑप्शन भी काफ़ी यूज़ होता है, तो यहाँ पे भी हम सेट कर देते हैं। सपोज आई एम गोइंग टू सेट इट टू कंट्रोल F3। ओके, सो नाउ आई एम गोइंग टू क्लिक ओके। जैसे मैं ओके पे क्लिक करूँगा एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स सामने आएगा। यहाँ मुझे जो शॉर्टकट की मैंने सेट की है मुझे नेम देना होगा, कि क्योंकि जो इलस्ट्रेटर में डिफ़ॉल्ट कीज़ है उसमें अपडेट नहीं करेगा, ये एक अलग से आपके लिए शॉर्टकट की का सेट बनाएगा। तो यहाँ नाम देना है, नाम दे देता हूँ। जैसे हमने नाम दिया न्यू शॉर्टकट मैंने नाम दिया और जस्ट ओके करना है। ठीक है, अब आप आएंगे ऑब्जेक्ट में, यहाँ चेक करेंगे एक्सपेंड। ठीक है, एक्सपेंड का शॉर्टकट जब हमने बनाया था कंट्रोल 9 दैट हैज़ बीन अप्लाइड, एंड इवन कंट्रोल 8 दैट हैज़ बीन ऑल्सो अप्लाइड टू द एक्सपेंड अपीयरेंस। इफ़ यू गो टू द पाथ हियर यू कैन चेक कंट्रोल F3। ठीक है, यदि आप वापस ही आएंगे, आप चेक करेंगे तो आप देखेंगे पहले इलस्ट्रेटर डिफ़ॉल्ट यहाँ पे शो कर रहा था, अब कर रहा है न्यू शॉर्टकट जो सेट आपने बनाया है। यदि आप चाह रहे हैं कि आपको वापस डिफ़ॉल्ट में जाना है, कुछ नहीं करना, आपको क्लिक करना है यहाँ पे इलस्ट्रेटर डिफ़ॉल्ट आपको वापस सेट करना है। ओके, अपडेट हो जाएगा आपका ये वापस, एंड देन प्रेस ओके। ओके किया, अब आप देखेंगे तो यहाँ पे अपडेट हो गया। बट आई वॉन्ट दोज शॉर्टकट की आई जस्ट क्रिएटेड, सो आई हैव टू कम बैक टू एडिट मेन्यू एंड चूज कंट्रोल शॉर्टकट। हियर वी हैव टू सेट बैक टू द न्यू शॉर्टकट।
ओके देन ओके, यहाँ पर आया शो कर रहा है। अब एक बार देखते हैं कि वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। सो उसके लिए हम थोड़ा एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं। ओके, टेक्स्ट टाइप मैंने कर लिया। अब मुझे क्या करना है, ये इसको कन्वर्ट करना है शेप में। तो ऑब्वियसली मुझे एक्सपैंड कमांड यूज़ करनी होगी, तो कंट्रोल F9 ये मुझे प्रेस करना है। कि आप देखेंगे यहाँ पर आके मैंने ये इस पर सेट किया है, कंट्रोल F9। सेलेक्ट करना है, जस्ट कंट्रोल F9 ऑन योर कीबोर्ड। ठीक है, ये जो डायलॉग बॉक्स आ गया। ओके, एक्सपेंड कमांड इज वर्किंग। इफ यू वांट टू चेक कि ऑफसेट पाथ काम कर रहा नहीं, शॉर्टकट काम कर रहा नहीं कर रहा ऑफसेट पाथ पे, तो वो भी देख लेते हैं। हमने इस पर क्लिक किया, कंट्रोल F3 ये हमने सेट किया था। ठीक है, मैं कंट्रोल F3 यूज़ करता हूँ ऑफसेट कमांड के लिए। ऑफसेट पाथ आ गया, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, दैट्स इट। सो आई होप ये मेरा जो क्लास है आपको समझ में आई, और आई विल सी यू इन द नेक्स्ट लेसन विद न्यू टिप्स। थैंक यू, बाय। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो जरूर पसंद आई होगी, और कमेंट बॉक्स में बताना नहीं भूलिएगा कि आपने क्या सीखा, क्या अच्छा लगा इस वीडियो में। और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। और थम्स अप भी जरूरी है, ये मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं और वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ टिप्स के साथ। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो विद न्यू टिप्स। तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखना। थैंक यू।